नमस्कार सर। हाँ सर आज सबसे पहले तो मैं किसान में आए हुए सभी किसान भाइयों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। हाँ जी। जैसे कि आज अपने यहाँ पे सोनालिका स्टॉल पे ये RX 30 हॉर्स पावर का जो ट्रैक्टर है हमारा, ये न्यू मॉडल अपन ने यहाँ पे लॉन्च किया है। अच्छा। इस ट्रैक्टर के अंदर अदर कंपनी के जो मार्केट के अंदर 27 HP के ट्रैक्टर आते हैं या 30 HP के ट्रैक्टर आते हैं, उसमें और इस ट्रैक्टर के अंदर क्या खासियत है वो अपन जरूर आप लोगों के साथ में शेयर करना चाहते हैं। ये सर हमारा जो ट्रैक्टर जो है, जो 30 हॉर्स पावर है, जो कि RC के ऊपर रजिस्ट्रेशन के ऊपर भी ये ट्रैक्टर पूरा जो है 30 HP ट्रैक्टर लेके आता है। और इस ट्रैक्टर की सबसे मेन खासियत क्या होती है कि इंजन की सीसी, जो कि ये ट्रैक्टर की जो इंजन की सीसी आती है वो 2024-40 सीसी का ये इंजन है। अदर कंपनी में जो मार्केट के अंदर जो ट्रैक्टर आते हैं उससे इसकी इंजन की सीसी जो है वो 200 से 250 सीसी जो है इस ट्रैक्टर की ज्यादा है। और दूसरा इस ट्रैक्टर का सबसे मेन बेनिफिट क्या है कि ये ट्रैक्टर 30 हॉर्स पावर के होने के कारण ये ट्रैक्टर को पावर स्टीयरिंग दिया गया है। फ्रंट में जो इसको जैक दिया हुआ है, ये पावर स्टीयरिंग जैक है, जो कि जीरो मेंटेनेंस में ये ट्रैक्टर जो है आता है अपना। और इसका जो फ्रंट एक्सल जो है, जो वो ग्राउंड क्लियरेंस इस अदर ट्रैक्टर से ज्यादा है, और जिसमें अपन ऊबड़ खाबड़ रास्ते में इजीली चला सकते हैं, उसके पट्टे में चला सकते हैं। और दूसरा सबसे बेस्ट जो इसके अंदर जो मेंटेनेंस खर्चे की बात है, और ये ट्रैक्टर का जो शीट मेटल है वो सिंगल पीस शीट मेटल है। और ये जो इसका जो इंजन का जो डिजाइन है, सेपरेट हेड दिया हुआ है। इन फ्यूचर मार्केट में अगर कोई सर्विसिंग करना है या कोई भी काम करना है तो ये सेपरेट हेड गैस्केट है इसका, जिसमें अपन को जीरो मेंटेनेंस लगता है। इसको बड़ा रेडिएटर दिया हुआ है। फ्रंट में इसको बैटरी दी हुई है, जो कि बैटरी के लिए नीचे प्रॉपर जगह बनाई हुई है, जो कि फ्रंट से जो हवा पड़ती है, इंजन को जो हवा लगती है, जिसमें ट्रैक्टर जो है बिल्कुल इंजन जो है अपना सही रहता है, कूल रहता है। फ्रंट से हवा आरामदायक इसको आती है। और सबसे बेस्ट बात इस ट्रैक्टर के अंदर क्या है कि जो इसको गियर बॉक्स दिया हुआ है, वो इसके 4 गियर फॉरवर्ड है और 5वां गियर रिवर्स है। अदर कंपनी में जो मार्केट के अंदर जो ट्रैक्टर आते हैं उनमें 3 गियर फॉरवर्ड होते हैं और 4था गियर रिवर्स होता है। अपने ट्रैक्टर को 1 गियर एक्स्ट्रा दिया हुआ है। और ये ऑयल ब्रेक ट्रैक्टर है साहब। इसका क्या है कि सेपरेट ड्रम दिया हुआ है ऑयल ब्रेक का। जैसे अदर ट्रैक्टर हैं उसमें क्या होता है कि ऑयल ब्रेक तो उनको दिया होता है, लेकिन उनका मेंटेनेंस खर्चा ज्यादा है, जो कि उसका ब्रेक ड्रम भी जो है वो फ्रंट एक्सल एक्सल जो पीछे रहता है उसके बीच में ही उसको दिया होता है, जिसके कारण मेंटेनेंस खर्चा उसको ज्यादा आता है। जैसे पहले उसका अगर एयर भी निकालना है या कोई काम करना है, हाइड्रोलिक की पेटी उठानी पड़ती है, उसके बाद में टायर खोलना पड़ता है, बीच में से एक्सल निकालना पड़ता है बाहर, फिर जाके ब्रेक का काम होता है। अपने इस ट्रैक्टर के अंदर जो फैसिलिटी दी हुई है, जो बिल्कुल बढ़िया फैसिलिटी है, जो कि काश्तकार के लिए ये जो है जीरो मेंटेनेंस इसको बोल सकते हैं अपन। और इस ट्रैक्टर के बीच में स्पेस भी ज्यादा है, जिसके कारण क्या है कि ड्राइवर इजीली बैठ सकता है। अदर कंपनी में जैसे अभी ये हमारे भाई साहब जहाँ पे बैठ रहे हैं, ये बिल्कुल इसके बीच में स्पेस है, ठीक है। और फ्रंट में अदर कंपनी में क्या होता है, ये जो घुसने वो साथ में टकराते हैं। और ये जो जगह जो है, ये बिल्कुल इनको गैप है, वहाँ पे कस्टन बैठना पड़ता है, ऐसे घुट के बैठना पड़ता है। तो अपने इस ट्रैक्टर का जो टायर साइज दिया हुआ है, वो टायर साइज जो है इसको 11/2/24 टायर साइज दिया हुआ है। ये देखिए, जिससे कारण क्या है कि ये ट्रैक्टर बिल्कुल भी स्लिपेज नहीं मारता है। 11/2/24 टायर साइज है और बिल्कुल ग्राउंड क्लियरेंस पकड़ के चलता है। और इस ट्रैक्टर के पीछे जो औजार चलता है वो 30 ब्लेड का रोटावेटर चलता है। और इसका जो नागटी चलती है, कल्टीवेटर जो चलता है, जहाँ पे सॉइल के हिसाब से इस ट्रैक्टर के ऊपर जो कल्टीवेटर चलता है वो 7 फन्नी का कल्टीवेटर चलता है, 12 इंची का नागर चलता है। और मंडी के अंदर जो थ्रेशर वगैरह जो रहता है वो इसके पीछे थ्रेशर जो है वो 15 HP का चलता है। और दूसरा इस ट्रैक्टर के मेन जो क्लच और ब्रेक है, इसकी क्लच की सेटिंग करने के लिए भी कंपनी ने सेपरेट इसको ड्रम दिया है। जैसे अपन कोई भी ड्राइवर है वो क्लच पे पैर रख के चलाता है। फिंगरों की एडजस्टमेंट करने के लिए इसमें क्या होता है कि ट्रैक्टर को बीच में से 2 बार करना पड़ता है। अपने इस ट्रैक्टर की कंपनी ने जो अपना डिजाइन दिया है, जो सेपरेट इसमें ड्रम दिया हुआ है, प्लेट दी हुई है, ये 6 बोल्ट खोलेंगे आप बाहर के बाहर ही इसको एडजस्टमेंट कर सकते हैं। जिसमें कारण क्या है कि आपको ट्रैक्टर वर्कशॉप के लेके आने की जरूरत नहीं है, किसी भी प्रकार का कोई मेंटेनेंस खर्चा बढ़ाने की जरूरत नहीं है। आप घर बैठे भी इसको जो है अपना डोर टू डोर इसकी सर्विसिंग कर सकते हैं। और इस ट्रैक्टर का जो है क्लच आप बिल्कुल हाथ से दबा सकते हैं, बिल्कुल कार की तरह स्मूथ क्लच दिया हुआ है। और ये ट्रैक्टर की आज कंपनी के अंदर जो अदर कंपनी के जो ट्रैक्टर हैं उसमें कम से कम जेन्युइन प्राइस में ये मॉडल अपना उपलब्ध है। और 30 हॉर्स पावर में 5 ईयर वारंटी के साथ में है, जिसमें इंजन, गियर बॉक्स, हाइड्रोलिक, ये सब कंपनी की तरफ से 5 साल की वारंटी दी जा रही है। तो मेरे सभी किसान भाइयों को यही रिक्वेस्ट है कि आप ये ट्रैक्टर जरूर चलाकर देखें, इसकी खासियत देखें, अपने लोकल डीलरों से संपर्क करें।
धन्यवाद सर। धन्यवाद बहुत बहुत